बेटा, ट्रक को थोड़ा और पीछे आने दो, और पीछे और पीछे। हाँ बस यही रोक दो। हाँ मम्मी रोक दिया। अब जल्दी जल्दी से इन सभी बॉक्स को ट्रक में रख दो। हाँ बेटा। रुको मम्मी, मैं भी आपकी मदद करता हूँ। ओके बेटा, थैंक यू। लाओ लाओ, ये बॉक्स इधर रखो। हाँ मम्मी, सारे बॉक्स रख दिए ना। चलो अब मैं ट्रक को चालू करता हूँ। हाँ बेटा चालू करो, लेकिन बेटा इस ट्रक को थोड़ा धीरे धीरे चलाना, कहीं ये बॉक्स गिर ना जाए। हाँ मम्मी, मैं ट्रक को धीरे धीरे ही चलाऊंगा, आप टेंशन मत लो। ठीक है बेटा। मम्मी के लिए एक लाइक तो बनता है।